मेरा नाम बीवी है और मैं शोहर के घर में रहती हूँ। बस इसके आगे तो हमारी कोई कहानी ही नहीं है, क्योंकि मेरा शहजादा सुबह काम को जाता है और रात को आता है, तो न ही मैं उसके नखरे उठाती हूँ और न ही वो मेरे नखरे उठाते हैं। और शहजादे के घर आने के बाद जो थोड़ा सा टाइम हमें मिलता है उसमें हम लड़ते रहते हैं, क्योंकि शहजादे की थकावट की वजह से मूड ख़राब होता है और मैं सारा दिन अकेली होती हूँ, इसलिए मेरा मूड ख़राब होता है। तो नेगेटिव को रिपेल करता है। चीज़ें तो दूर की बात है, ज़ीरा धनिया पुदीना ला कर दे वो भी बड़ी बात है। बाकी तो सब छोड़ो, धनिया पुदीना में फ़र्क ही नहीं कर सकते। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसे ही खुश हैं। यार मजाक कर रही थी, ज़्यादा सीरियस ना लें।